ली. आई ली. ली हे बघ. ली. ली आई. त्या हाताने उजव्या हाताने. बाई ह्या हाताने लिही. दुसऱ्या हाताने लिही. दुसऱ्या आहे बाई ह्या हाताने लिहायचं. ह्या हाताने लिही. धरलीस ना ह्याच्यात चॉक. त्या हाताने पण लिही. हां हां. ओ ली. आ. हां. ई. तू ली. ली.
ए शंभोकर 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 नमस्ते कर. हां नमस्ते कर. पाय नाही मारायचे व्यवस्थित. हां असं ठेव. खेळ आता. आता लिही आधी मांडी पाय. हां हां आता खेळ. हां आता लिही. हां अभ्यास कर. हां इसलिए बोल रहा हूँ जो बोल रहा हूँ सुन लिया करो. ऐसा किया इसने बोलना तुम ना हम सबकी जान निकाल दोगे और फिर स्टंट कर जाओ तो तुम मतलब बोल दो ना हम चले जाते बहुत दिखाई दे रही थी आपको जब सर रिजल्ट बताएंगे ना तो हम चढ़ाएंगे आपके ऊपर सर प्लीज सर आप ही बता दीजिए आइए. आउटस्टैंडिंग इज एन अंडरस्टैंडिंग. निया आपके 3 फ्रिस्बीज टारगेट जोन पे गए. 3 बाकी रवि और शाइनी अब तो कितना नजदीक पहुंच पाए वो बता देता. रवि जो सबसे नजदीक था टारगेट से आपका फ्रिस्बी वो 2 मिनट हो गया. शाइनी आपका 3 मिनट. हे पाऊट कर ना. देखो मनवीर करण जी सर कुछ कह रहे हैं. 1000 में भरे गए कर. जा दाखवून ये जा. हे बघ दाखवून ये जा. हां बाबांना दाखवून ये जा. जा लिहिलेलं दाखवून ये जा. घे दाखवून ये जा. हां जा. ते बघ तिकडे दाखवून ये जा. दाखवून ये जा. उठ. उभी राहा. हां उभी राहा. जो सबसे ज्यादा चलेगा उसमें चलेगा वो निकल जाएगा. और जो नहीं चल पाया वो आएगा इनके परिवार. भैया है आप लोग. ऋत्विक या लोपा. करण कौन चाहते हैं. इस बार ना मैं सच्ची में धर्म संकट में एक मेरा भाई है और एक ने मुझे जेन्युइनली सपोर्ट किया था मेरे फैमिली के सपोर्ट किया तूने. चाहते हो बोला था मैं तो सर एलिमिनेशन जीत जाऊंगा मैं कुछ भी कर लूंगा. अब इस लोपा को सबक सिखाता हूँ. कम से कम आधे घंटे रखूंगा पिट. सर आप शकुनी मामा क्यों बन रहे हो सर लेकिन आपको सबके सामने नहीं बोलना चाहिए था हाँ यार एक्साइटमेंट में 11 नंबर की बस लोपा के लिए